हेलो, गुड इवनिंग एवरीवन। होप यू आर ऑल सेफ एट होम एंड डूइंग वेल। फर्स्ट आई वांट टू इंट्रोड्यूस mytrustedtutor.com। mytrustedtutor.com इज अ मार्केट प्लेस फॉर प्राइवेट ट्यूटर्स, स्कूल टीचर्स एंड ऑल काइंड ऑफ एकेडमिशियन एंड ऑल काइंड ऑफ एजुकेशनल प्रोफेशंस हु कैन हेल्प विद स्कूल असाइनमेंट। आवर मिशन इज टू मेक क्वालिटी एजुकेशन अवेलेबल एंड अफोर्डेबल टू ऑल। आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस अ लेक्चरर, Dr. Prashant Singhal today. He is an educationist and an engineer having a vast experience in the field of education and counseling industry. He is a senior physics faculty of academic front and on the other hand, a memory guru, certified career counselor and parenting coach, and a keynote motivational speaker. He has been honored by reputed awards like Dr. APJ Abdul Kalam Research Center Award, Teachers Glory Award, Rashtriya Ratna Award, National Education Leadership Award, and Excellent Leadership Award by great IAS officer Dr. Ashish Gupta. Over to you, sir. Okay. So I welcome all the teachers, all the participants, every principal, every trustee, every teacher who is sitting in this meeting and very eager, very excited to learn something new. मैं हमेशा यही कहता हूँ कि जिंदगी में हमेशा सीखते रहना चाहिए. We should always be keen for learning. We should always be curiosity about learning. So आज जो हम यहाँ पे मिले हैं, हमारा जो आज का वेबिनार है, that is on innovative career guidance and counseling. So I am Dr. Prashant Singhal and I am working in the field of education and training industry from past many years. I am basically a physics professor as well as an entrepreneur and a counselor. So counseling करते हुए मुझे तकरीबन 6 से 7 साल हो चुके हैं और बहुत ही ज्यादा इसमें हमने देखा है कि समय समय पे कुछ टाइम इंटरवल के बाद इसमें रेवोल्यूशन इंडस्ट्री में आता ही है. एंड वी आर ऑलवेज लाइक कि कैसे हम एक ऐसी टेक्नोलॉजी ला सकें, ऐसा कुछ हम कर सकें कि हम कोई भी इंसान को एक परफेक्ट करियर बता सकें, दिखा सकें, उसको रास्ता, एक मार्गदर्शन दे सकें. तो कैसे हम एक बेस्ट कंसल्टेंट बन सकते हैं, काउंसलर बन सकते हैं. मुझे लगता है कि एक ऐसा फील्ड है काउंसलिंग जहां पे नॉलेज जो हम किताबों से लेते हैं, जिसे हम इंफॉर्मेशन कहते हैं, उस इंफॉर्मेशन से कई गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका अंदरूनी ज्ञान, जिसे हम एक्चुअली नॉलेज कहते हैं. तो कहते हैं ना कि पढ़ाई की जाती है, ज्ञान अंदर से आता है. दैट इंट्यूशन लेवल, दैट नॉलेज लेवल इफ अ काउंसलर हैज विद द टेक्नोलॉजी, और साथ में अगर टेक्नोलॉजी मिल जाए तो हम किसी भी बच्चे की काउंसलिंग, देन वी कैन टेक दैट काउंसलिंग टू एनी लेवल अकॉर्डिंग टू मी. सो गाइस, आई रिप्रेजेंट कॉस्मिक न्यूरॉन्स. आई एम दी फाउंडर ऑफ कॉस्मिक न्यूरॉन्स, विच इज अ वर्टिकल ऑफ नित्यम एजुकेशनल काउंसिल, एंड वी आर देयर इन द मार्केट फ्रॉम लास्ट 6 ईयर. I have been teaching from last 9 to 10 years and counseling from last 6 to 7 years. But this Nityam Educational Council, whose vertical is Cosmic Neurons, is there in the market from last 6 years. So guys, we are doing counseling from a lot many years. So, पिछले 6 सालों में मेरी जर्नी बहुत ही ऊपर नीचे, मैं ये बोल सकता हूँ, बहुत ही अलग तरीके से रही है इन द फील्ड ऑफ काउंसलिंग. देर इज अ वोलेटिलिटी इन काउंसलिंग. तो गाइस, क्या है ऐसा जो मैं शेयर करना चाहता हूँ, हाउ वी केम अप विद द आइडिया ऑफ इनोवेटिव करियर गाइडेंस, हाउ इट हैपेंड, थोड़ा सा मैं आपसे शेयर करता हूँ. तो वी स्टार्टेड विद बेसिक जनरल काउंसलिंग, विच इज लाइक वी कैन से interpersonal sort of counseling. There is a person, there is a client in front of me, and he speaks about himself or herself, and what we do is we listen to him or her, and finally we guide. So
I think there may be chances of error, because you may be a very good counselor, but you may not be a perfect counselor. There is no such term in perfection. There is always a permutation and combination. So we thought, I and my dad thought, what should we do? Then in the later time, we developed something known as career aptitude test plus counseling. So that is CATC. And we came up with this idea. We executed it and we got many clients. And it had good results also. So that was basically a psychometric test. Probably I think so everybody in this panel, everybody in this meeting must be knowing about what is a psychometric test. It's basically a test on the student or the individual's interest. It's a 45 minute test or a 1 hour test where there are a lot of questions, and a student or the client, he or she may be of any age, starting from the age of 3 or 4, at least that child should be able to understand the question. Yeah, from the age of 3 or 4 till the age where you want to be. So there are a lot of questions and the person has to answer. That psychometric or that career aptitude test was basically on the basis of interest or what you have learned from the surroundings, what you have gathered from the surrounding, which is nothing but known as acquired skill. Yeah. So guys, what do you mean by acquired skill? What is acquired skill? Hamare Modi ji hamesha bolte hain ki acquired skill, acquire karo, skill India movement. He always talks about skill India. What do you mean by skill? What do you mean by acquired skill? Now guys, skill is something which you learn, which you gather, which you capture from your surroundings, from your school. A person or a child, when he or she is born, from the age he becomes a toddler, he gets into category of child, then teenage, then adolescence, then adult. In this whole journey, he or she will basically learn each and everything. For example, movement, body ka movement bhi ek skill hi hai. Wo movement bahut acha hoga to hum use runner keh sakte hain, dancer keh sakte hain. So that is basically a skill which you can gather, which you can capture from your surroundings. Yeah. So abhi tak ke jitne bhi examinations thi, all the applications or all the process of counseling was basically either on the basis of interpersonal skills, the conversation between the counselor or the person sitting in front of him or her, or either on the basis of a test, which is on basis of acquired skill, what you have learned and your interest. So guys, there was a lack of, I can say, lack of perfection, because it may happen when you are in front of a counselor, the client may not open up. Yeah, if the client is introvert, ho sakta hai ki wo open up na ho aur apni baat na keh sake aapse. So aap कितने भी अच्छे काउंसलर, यू मे बी अ वेरी गुड काउंसलर ऑफ योर एरिया, बट इट मे हैपन दैट देर आर सम चांसेस ऑफ एरर अकरिंग. अपार्ट फ्रॉम दिस, व्हेन वी टॉक अबाउट द साइकोमेट्रिक टेस्ट विच इज करियर एप्टीट्यूड टेस्ट, देर ऑल्सो देर मे बी अ लिटल चांस ऑफ एरर. वी कांट से दैट इट इज 100% करेक्ट. For example, we see in a lot of coaching industries, in a lot of coaching classes, in schools also, we see that जो बच्चों के एग्जाम होते हैं, जो बच्चों लोगों के कुछ टेस्ट होते हैं, आपने देखे होंगे कि एक कोचिंग क्लासेस क्या करती है. What they do is they take a small test of 10 to 15 questions and on the basis of that they'll judge whether a child moving from 10th standard to 11th should choose science, commerce or humanities, which is arts.
So I don't think so that 15 questions wala test is enough to understand the aspect of choosing a stream. Why? Because suppose that child is very good in studies. He is good in academics. He is good with science. He is good with science and math. And he probably solves all the questions and gives a very good result. Yeah. So, उस वक्त हम उस बच्चे को कहते हैं, उसके माँबाप को कहते हैं that the child is very much interested. He is very much feasible to take science and he'll be prospering with flying colors. We give a statement. But if that same child, अगर मान लीजिए वही दिन उसी दिन at the same day if that child is giving the examination in the evening और afternoon उसकी मदर ने उसको scold किया है और उसका मूड खराब है वही टेस्ट में वो 15 में से इस वक्त मार्क्स कम लेके आएगा दोस्त जो चाइल्ड सुबह तक साइंस के लिए रेडी था वो आज हम कहते हैं कि ये बच्चा इज नॉट रेडी फॉर कॉमर्स ऑल्सो हम कहते हैं कि ही इज मेड फॉर ह्यूमैनिटी इज मेड फॉर आर्ट गाइस मुझे नहीं लगता है कि जो सिस्टम अभी तक चल रहा था इट इज परफेक्ट नो परफेक्ट तो दूर की बात है कोसों दूर है वो एक्यूरेसी के साथ प्रिसीजन के साथ तो क्या ऐसा किया जाए दिस वॉज माई क्वेश्चन ऑलवेज आज हम जानते हैं कि इंडिया में देर आर लॉट ऑफ सुसाइड रेट इतना ज्यादा है कि इसे कम कैसे किया जाए क्वेश्चन इज दैट और सुसाइड का मेन रीजन क्या है मेन रीजन दैट इज अनएम्प्लॉयमेंट या वन फैक्टर इज अनएम्प्लॉयमेंट एंड अनएम्प्लॉयमेंट कम्स फ्रॉम वेयर एक इंसान अनएम्प्लॉयड ज्यादातर सिर्फ तभी रहता है जब देर इज लैक ऑफ सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्टाइज और लैक ऑफ नॉलेज और लैक ऑफ द वर्क प्रोफाइल वो क्यों नहीं होता है क्योंकि हो सकता है कि जो इंसान ने पढ़ाई किया है जो वो काम कर रहा है उन दोनों में फर्क हो पैशन इज नॉट मीटिंग विद द प्रोफेशन हो सकता है जो उसने पढ़ाई किया हो वो इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन से मैच ना करता हो और इस वजह से आज वो जॉबलेस है उसके पास काम नहीं है एंड फाइनली वी हैव स्ट्रेस एंड देन वी हैव डिप्रेशन एंड फाइनली वी हैव अ सुसाइड यस सो गाइस दिस इज ऑल द टर्म्स आर लिंक्ड दे आर कनेक्टेड एंड इट स्टार्ट्स फ्रॉम शुरुआत कहां से हुई हम कोशिश करते हैं कि हम इफेक्ट को सॉल्व करें नो जो उसका कारक है जो उसका कॉज है वो है काउंसलिंग वो है गाइडेंस आज हम देखते हैं कि हम मान लीजिए आप लिफ्ट में भी खड़े हैं ना तो आपको चलते हुए एक आदमी गाइड कर देता है कि बेटा आपको ये करना चाहिए ये नहीं कि अगर आप माँ बाप हैं पेरेंट हैं तो आपके बच्चे को सर ये करना चाहिए मेरे बच्चे ने भी किया था बहुत सफल रहा गाइस एवरी चाइल्ड इज अ यूनिक एवरी चाइल्ड इज यूनिक इफ ही और शी इज ऑन द राइट ट्रैक ऑन द राइट पाथ वी कॉस्मिक न्यूरॉन्स हैव अ स्लोगन दैट द सक्सेस पाथ इज नथिंग बट द करियर पाथ एंड यस करियर पाथ को ट्रू सही निकालने के लिए सही पता करने के लिए या आई एग्री विथ अन्वेषा I have not covered all the factors, but yes, the one factor is unemployment. The other factor may be lack of work. Yeah, for example, मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बता सकता हूँ कि दो चीजें होती हैं, ठीक है? Depression से suicide होने के दो कारण होते हैं. One is resources, and one is work. If you have, या फिर मैं वर्क की जगह पे बात कर सकता हूँ चैलेंजेस की ठीक है यू मे सी अ ग्राफ ऑल्सो मैं आपको एक ग्राफ बता के बताता हूँ एक ग्राफ आई मेक देयर इज अ ग्राफ लेट अंडरस्टैंड ओके सो दीज आर चैलेंजेस एंड दीज आर रिसोर्सेज ओके सो अगर मान लीजिए हम एक मिडिल क्लास इंसान की बात करते हैं
उसके पास चैलेंजेस बहुत सारे होते हैं, बट रिसोर्सेज का अभाव होता है, उसके पास रिसोर्सेज नहीं होते. देर आर लॉट ऑफ चैलेंजेस बट स्कैर्सिटी ऑफ रिसोर्सेज. एंड दिस ग्राफ बेसिकली टेक्स यू टूवर्ड डिप्रेशन, इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग माई पॉइंट. वी टू हैव अ लॉट ऑफ पीपल, those who have a lot of resources, they have wealth, they have knowledge, they have everything, then why do they do suicide? That again due to stress and depression, that is basically due to loneliness. agar aapne jeevan mein sab kuch pa liya hai to aapke paas karne ke liye kuch nahi hota. guys yahan pe pata hai kya hota hai, resources itne sare hain but there are no challenges, again there is depression. आप अगर इस पॉइंट को समझ सकते हैं, बड़े बड़े लोगों ने सुसाइड इस वजह से भी किया है, कुछ करने के लिए ही नहीं था. यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ ओसीडी, ऑब्सेसिव कंपल्शन डिसऑर्डर, आप बाइपोलर डिसऑर्डर, ये जो चीजें आती हैं कहां से आती हैं? आपने कभी सुने मिडिल क्लास इंसान को ये सब हो गए? कभी नहीं होता. क्यों नहीं होता? आप मेरी बात को समझ सकते हैं, ठीक है? तो ग्राफ को कोशिश कीजिए बीच में रखने का. ये ग्राफ आपका बीच में होना चाहिए, तभी आपके लाइफ में क्या होगा, हैप्पीनेस एंड सेटिस्फैक्शन. एच एंड एस, हैप्पीनेस एंड सेटिस्फैक्शन. आई होप सो दिस इज क्वाइट क्लियर नाउ. ठीक है, तो गाइस ये भी एक कारण है जिस वजह से वी हैव सीन दैट अ लॉट ऑफ पीपल have tendencies for suicide. So the main reason may be a depression. Okay, so we'll move ahead from this part. Now guys, mera question ye tha ki kaise hum is cheez se overcome kar sakte hain aur ek technology la sakte hain. So guys, sabse pehle to main aapko ye ek meri team ko bhi ek badhai dena chahunga. I want to congratulate my team Cosmic Neurons. Because we have come up with an idea and we have represented this at Udyami Utsav. We are actually applying this idea from last 4 years, yeah. And this year itself, in the pandemic, we have given this idea to Udyami Utsav, and they have selected us in top idea startups in India, across India, and they'll be supporting us. We'll be getting support by Atal Incubation Center, which is AIC BIMTech. So, मैं आपसे यही अब मैं डिस्कस करता हूँ कि ये कैसे हो सकता है. ओके, सो हाउ इज इट पॉसिबल? सो वील फोकस ऑन इनोवेटिव करियर गाइडेंस. सो गाइज, वॉट इज ICG? वॉट इज इनोवेटिव करियर गाइडेंस? या सो वॉट इज ICG? इनोवेटिव करियर गाइडेंस क्या है? तो we came up with an idea that every person, every individual who wants to get successful in his or her life, he or she requires a correct career path, and a correct career path can only be attained if we match up three things. They are inborn talent. Second thing is acquired skill, and the third thing is interest. So guys, the first thing is inborn talent, the second thing is acquired skill, and the third thing is interest. Yeah, the first thing is inborn talent, then we have acquired skill, and the third one is interest. So guys, what do you mean by inborn talent? What do you mean by acquired skill? I have already discussed about acquired skill, and we know that what is interest. Interest is something which leads you to a curiosity level, जहाँ से आपके अंदर एक जागरूकता, एक जानने की इच्छा पैदा होती है, उस चीज को करने की इच्छा पैदा होती है. Interest is something जहाँ पे आप अगर कोई काम रिपीटेडली बार बार भी करें तो आपको बोर नहीं होता. अगर एक प्रोग्रामर है जो प्रोग्रामिंग करता है और उसे पसंद है वो चीज, तो वो उसमें बोर नहीं होता. इट विल बी लाइक अ गेम, उसको खेलने में, उसको करने में उसको मजा आएगा. तो गाइस, ये दो फैक्टर पे तो पहले से काम हो रहा था. व्हाट अबाउट
इनबॉर्न टैलेंट. सो गाइस, इनबॉर्न टैलेंट को कैप्चर कैसे किया जाए, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर था. सो गाइस, इनबॉर्न टैलेंट निकालने के लिए वी केम अप विद द आइडिया ऑफ डर्मेटोग्लिफिक. नाउ गाइस, हम ये आइडिया के साथ आए, ये हमने जो फॉर्मूला बनाया इनबॉर्न टैलेंट प्लस एक्वायर्ड स्किल प्लस इंटरेस्ट, इसके अंदर द इनबॉर्न टैलेंट एंड द एक्वायर्ड स्किल दे बोथ एक्ट एज अ लॉक एंड की. दे बोथ एज एक्ट एज अ लॉक एंड की. इनबॉर्न टैलेंट अगर ताला है तो एक्वायर्ड स्किल चाबी है. अगर इन दोनों को मिला दिया जाए, विल गेट समथिंग दैट इज द जीनियस विद इन दैट पर्सन. यस और नो? तो भाई, ये जीनियस हमें बाहर मिलता है, जो आउटपुट उससे निकल के आता है, दैट आउटपुट वी हैव टू मैच अप विद द इंटरेस्ट, द करंट इंटरेस्ट. करंट इंटरेस्ट, करंट का मतलब क्या होता है? एक बच्चे का इंटरेस्ट आठवीं में अलग होता है, नाइन्थ में अलग हो सकता है, टेंथ में अलग हो सकता है, आज अलग है, कल अलग हो सकता है. इट मे बी इन्फ्लुएंशियल टू. किसी ने बोल दिया बेटा पायलट बनना चाहिए, तो उस बच्चे के दिमाग में आता है कि अब मैं पायलट ही बनूंगा. फिर उसे फील होता है कि उसका फिजिक्स अच्छा हो रहा है, तो उसका दिमाग चला जाता है कि मुझे नासा में जाना है. आप मेरी बात को समझ सकते हैं कि कैसे बच्चों का तो छोड़िए, बड़ों का भी इंटरेस्ट डगमगा जाता है, चेंज होता है. तो गाइस, जीवन के हर एक, जैसे जैसे हम जीवन जीते हैं, हमारा स्किल बढ़ता चला जाता है. ऐसा क्या चीज है हमारे अंदर जो कभी चेंज नहीं होता? दैट इज द इनबॉर्न टैलेंट विच यू, जो आप लेके आते हो अपने माँ बाप से, अपने पेरेंट से, विच इज नथिंग बट, मैं ये बोल सकता हूं कि आप वर्टिकल ट्रांसमिशन अपने जो मम्मी से लेके आते हैं, मदर से लेके आते हैं, दैट इज समथिंग विच यू कैरी एंड विच यू विल कैरी टिल यू आर अलाइव. जो आप लेके आए और अपने साथ रखते हो, दैट इज योर इनबॉर्न टैलेंट. तो गाइज, इनबॉर्न टैलेंट जब हमारे जीवन में हम एक्सप्लोर कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात. कभी कभी हम एक्सप्लोर नहीं कर पाते तो हम क्या कहते हैं? हिडन टैलेंट. उसका वर्ड क्या बन जाता है? हिडन टैलेंट. एक 5 साल का बच्चा जब स्टेज पे आके सारे का मा पा जैसे शो में एक अच्छा गाना गाता है, तो हमारे मुंह से हमेशा तारीफ निकलती है. वी ऑलवेज इनकरेज एंड वी से दैट कितना अच्छा गाना गाया है ही और शी इज सो मच टैलेंटेड. कितना टैलेंट है इसके अंदर. वी ऑलवेज टॉक अबाउट टैलेंट. जब हमारे 12 साल का प्रज्ञानंदा इंडिया को रिप्रेजेंट करता है और चेस के ग्रैंड मास्टर बन जाता है, तो हम कहते हैं दैट द चाइल्ड इज अ प्रोडिजी. इज अ चाइल्ड प्रोडिजी. प्रोडिजी मतलब टैलेंटेड चाइल्ड. तो गाइज, हमेशा हम टैलेंट की बात अक्सर करते हैं, बट गाइज, टैलेंट होता क्या है? टैलेंट वो चीज होती है जो आप पहले से लेके आते हो, जो आप सीखते नहीं हो, जो आपके अंदर पहले से होता है, जिसको आपको सीखने के लिए कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ती. That is talent. और गाइज, ये टैलेंट हर इंसान के अंदर होता है. वही चीज आपको जीनियस बनाती है. वो टैलेंट आपके अंदर जो है, उसे कैसे निकाला जाए, कोई भी इंसान में से कैसे निकाला जाए, तो कुछ तरीका है क्या? अब यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टर ये आता है कि यस, देयर इज अ टेक्नोलॉजी जिसका नाम मार्केट में DMIT है. नाउ गाइस, DMIT का मतलब क्या होता है? दैट इज डर्मेटोग्लिफिक्स मल्टीपल इंटेलिजेंस स्किल. डर्मेटोग्लिफिक्स का मतलब क्या होता है? जो हमारे स्किन होती है, स्किन, डर्मा, दैट इज स्किन. डर्मेटोग्लिफिक्स का मतलब ये होता है कि हमारे जो हाथ है, हमारे जो फिंगर्स हैं, उसके ऊपर जो फिंगर प्रिंट्स हैं, मैं इनकी बात कर रहा हूँ. दीज आर डर्मेटोग्लिफिक्स. मल्टीपल यानी कि अनेकों इंटेलिजेंस टेस्ट. और गाइज, यहाँ पे मैं वो इंटेलिजेंस को रिलेट करता हूँ टैलेंट के साथ. ओके, तो गाइज, क्या हम हमारे फिंगरप्रिंट्स के थ्रू इस टैलेंट को कैप्चर कर सकते हैं? क्या ये 250 साल की रिसर्च सही है? क्या ये वाकई ऑथेंटिक है? पहला क्वेश्चन ये आता है कि सर, क्या डर्मेटोग्लिफिक्स की स्टडी ऑथेंटिक है? तो गाइज, मैं आपके साथ आज, क्योंकि मैं इसको बहुत बोरिंग नहीं बनाना चाहता, मैं आप सबके साथ एक ई बुक आपको मिलेगी, आप सब लोगों को एक ई बुक मिलेगी जिसको आप गो थ्रू कर सकते हैं, ठीक है? और जो भी मैं बता रहा हूँ दैट विल बी रेडीली अवेलेबल इन दैट. ओके, तो कुछ पूछना हो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं फ्यूचर में. बात ये आती है कि सर, ये
कैसे कैप्चर हो सकता है। नाउ गाइस इतना याद रखिए कि आपके पास जो आप फिंगरप्रिंट कैरी कर रहे हैं इस वक्त, दे नेवर चेंज वंस यू आर बॉर्न टिल यू डाई दे रिमेन सेम। यानी कि फिंगरप्रिंट्स आर नथिंग बट दे आर द रेप्लिका ऑफ योर डीएनए। आई रिपीट, फिंगरप्रिंट्स आर द रेप्लिका ऑफ योर डीएनए। और गाइस ये कोई एस्ट्रोलॉजी नहीं है, दिस इज अ प्योर साइंस, दिस इज अ प्योर साइंस। एंड दिस वॉज रिलीज बाय, दिस वॉज सेड बाय डॉक्टर हॉवर्ड गॉर्नर इन द बुक नोन एज फ्रेम्स ऑफ माइंड इन 1983 में इस चीज को एक्सेप्ट किया गया। ठीक है, उसके पहले 250 साल से इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है। तो गाइस ऐसा क्या है इसके अंदर, ये कैसे बता सकता है किसी के इनबॉर्न टैलेंट के बारे में। ठीक है, तो गाइस हमारे पास, मैं आपको एक बेसिक इसमें बता सकता हूँ कि ये कैसे रिलेट करता है, कुछ आपको तरीके बता के, कुछ चीजें सिखा के। ठीक है, तो अगर आप देख रहे हैं ये हमारे पास इंक्लूडिंग थंब, वी हैव 10 फिंगर्स इंक्लूडिंग थंब। हाँ, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि हमारा जो ब्रेन का जो पार्ट है, ठीक है, द फ्रंट वन इज नोन एज प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स या फिर प्री फ्रंटल, देन वी हैव फ्रंटल, देन वी हैव पराइटल, देन वी हैव टेम्पोरल एंड देन वी हैव ऑसिपिटल। तो गाइज हमारे पास अगर हम ब्रेन लोब्स की बात करें तो वी हैव सबसे पहला क्या है, प्री फ्रंटल, देन वी हैव फ्रंटल, देन वी हैव पैराइटल, देन वी हैव टेम्पोरल एंड देन वी हैव ऑसिपिटल। सो गाइस वी हैव बेसिकली 5 लोब्स ऑन दिस साइड एंड 5 लोब्स ऑन दिस साइड। ठीक है, सो गाइस तो हमारे पास टोटल लोब्स कितने हो गए, 10 बेसिकली। अगर हम गिने तो एक कैटेगरी गिने तो ये वैसे तो 5 है, ठीक है, बट लेफ्ट ब्रेन भी है और राइट ब्रेन भी है, तो लेफ्ट ब्रेन में भी 5 है और राइट ब्रेन में भी 5 है। तो गाइस व्हाट हैपेंस इज बेसिकली ये जो राइट हैंड है मेरा, इसका कनेक्शन है मेरे इस तरफ यानी कि लेफ्ट हेमिस्फीयर के साथ, और जो लेफ्ट हैंड है इसका कनेक्शन है मेरे राइट हेमिस्फीयर के साथ। मैं बहुत ज्यादा टेक्निकल आपको नहीं बता पाऊंगा यहाँ पे, बिकॉज हमारे पास इन जनरल टीचर्स भी हैं जो साइकोलॉजिस्ट हैं या जो साइकोलॉजी में हैं या फिर जो मेडिकल से रिलेटेड है, वो मेरी बात को और बेहतर समझ सकते हैं। तो गाइज इनका जो क्रॉस कनेक्शन है ये हम कैसे बता सकते हैं, इसका प्रूफ क्या है कि जब कभी भी आप देखते हैं किसी का, इंसान का एक्सीडेंट होता है, व्हेन अ पर्सन मीट्स एन एक्सीडेंट, इफ द फॉर एग्जाम्पल इफ ही हैव गॉट हर्टेड ऑन द लेफ्ट पार्ट ऑन द लेफ्ट हेमिस्फीयर, अगर उसको उल्टे दिमाग पे चोट लगे, तो गाइज हम देखते हैं उसकी राइट बॉडी पैरालाइज हो जाती है ना, यानी कि लेफ्ट ब्रेन पे चोट लगने से राइट बॉडी पैरालाइज होती है और राइट ब्रेन पे चोट लगने से लेफ्ट बॉडी पैरालाइज होती है। देर इज अ क्रॉस कनेक्शन, देर इज अ क्रॉस कनेक्शन, यस इट इज ट्रू। या तो सेकेंड चीज, हमारा जो दोनों ब्रेन है इसको कनेक्ट करता है अ ब्रिज, जिसको आम जिंदगी में हम मिड ब्रेन कहते हैं, बट एक्चुअल टर्म क्या है इसका, कॉर्पस कैलोजम, जो नर्व एंडिंग्स जो है दोनों तरफ जो हमारे न्यूरॉन्स हैं उनको कनेक्ट करता है। इज दिस क्लियर? तो गाइस हम क्या करते हैं, हम उस इंडिविजुअल के, ठीक है, फिंगरप्रिंट्स को लेते हैं और फिंगरप्रिंट्स के बेस पे हम उनके लिए एक रिपोर्ट बनाते हैं। ठीक है, दैट रिपोर्ट इज बेसिकली अराउंड 50 पेजेस रिपोर्ट। और गाइज इसके अंदर क्या क्या तरीके से एनालिसिस होता है उस इनबॉर्न टैलेंट को निकालने के लिए, तो गाइज सबसे पहले हम करते हैं ब्रेन मैपिंग। या तो मैं आपको एक पीपीटी भी शो कर सकता हूँ उसके लिए, उसके लिए हम लोग गाइज करते हैं ब्रेन मैपिंग। तो फर्स्टली ब्रेन मैपिंग में क्या होता है, हमें मालूम पड़ जाता है कि उसका, उस इंसान का कौन सा लोब, अब गाइज इसमें एज मैटर नहीं करती, वो इंसान का वो रिपोर्ट जो बनता है 50 पेजेस का, वो जिंदगी भर वही रिपोर्ट रहना है। आप समझ रहे हैं मेरे पॉइंट को, बिकॉज इनबॉर्न टैलेंट फिक्स हो जाता है। हम वर्कआउट करते हैं हमारे एक्वायर्ड पे या इंटरेस्ट पे। आप मेरे एग्जांपल को समझने की कोशिश कीजिए, एक माँ बाप मेरे पास आते हैं और मान लीजिए वो चाइल्ड ए को लेके आते हैं, बोलते सर मेरा बच्चा जो है पढ़ाई तो बहुत करता है, चलो एक सब्जेक्ट की बात करते हैं मैथमेटिक्स ले लेते हैं, कि मेरा बच्चा मैथ्स पढ़ता तो बहुत है
5 से 6 घंटे दिन में पढ़ाई करता है, बट फिर भी इसके मार्क्स जो है वो 70% ही आते हैं। अच्छा, तो मैंने इसको बोला भाई 70% ही क्यों आ रहे हैं? तो आप सोचिए, उस बच्चे का पढ़ाई 5 से 6 घंटा करना है, यानी कि दैट चाइल्ड इज एक्चुअली स्टडी, दैट चाइल्ड इज एक्चुअली एक्वायरिंग, यस और नो? वो एक्वायर तो कर रहा है, बट मे बी प्रोबेबली ही और शी इज लैकिंग विद दैट टैलेंट फैक्टर। उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, उस पर्टिकुलर फील्ड में उस बच्चे का टैलेंट नहीं है, इसलिए उसको मेहनत करनी पड़ रही है, एक्वायर करना पड़ रहा है ज्यादा। क्या मेरे पॉइंट को समझ सकते हैं? सेकेंड, अगर मैं बात करता हूँ, मान लीजिए सेम ही क्लास का वैसा ही बच्चा मेरे पास आता है, सेम एज का, सेम क्लास का, जिसको सेम टीचर पढ़ाते हैं, यस, उस बच्चे का हम पूछते हैं भाई आपको मार्क्स कितने आते हैं, तो माँ बाप कहते हैं कि सर इसके मार्क्स तो 70% आते हैं, बट लगता है बच्चे में दिमाग बहुत अच्छा है, पूरे दिन खेलता रहता है, पता नहीं नंबर कैसे ले आता है। एक बात हम अक्सर करते हैं कि सर ये पूरा दिन खेलता है फिर भी इसके मैथ्स में मार्क्स तो बड़े अच्छे आ रहे हैं, आधा एक घंटा पढ़ता है काम हो जाता है इसका। यानी कि इन दैट पर्टिकुलर फील्ड और दैट सब्जेक्ट दैट चाइल्ड हैज इनबॉर्न टैलेंट, ही इज टैलेंटेड इन दैट, उसको एक्वायर करने के लिए समय कम लगता है। तो हम उस बच्चे के लिए क्या करते हैं, वो बच्चा, आप पॉइंट को समझिए, उस बच्चे का अभी देखिए यहाँ पे इंटरेस्ट की तो बात ही नहीं आती। इंटरेस्ट एक ऐसी चीज है जो लाया जा सकता है, जो बनाया जा सकता है। तो इंटरेस्ट इज अ वोलेटाइल फैक्टर, या समझ रहे हैं मेरे पॉइंट को? तो बेसिक जो फैक्टर्स हैं वो दो हैं, वो है आपका, हाँ एक चीज मैं बोल सकता हूँ कि बच्चे का अगर इंटरेस्ट नहीं हो तो वो एक्वायर भी नहीं करेगा, वो कम देर बैठेगा। लेकिन बहुत ऐसे लोग होते हैं जो बिना इंटरेस्ट के भी बैठे रहते हैं। सो वी हैव, थर्ड चाइल्ड मेरे पास आता है, माँ बाप बोलते हैं कि सर ये जो बच्चा है इसको बहुत, आप बोल सकते हैं कि 8-9 घंटे दिन में पढ़ाई भी करते हैं, और ये जो चाइल्ड है मेरा इसको 95% प्लस ही आते हैं। यस गाइस, आज का हमारा जमाना ऐसा है कि हमें मार्क्स से एक इंसान को जज करना पड़ता है, ठीक है? तो अनफॉर्चुनेटली मैं भी वैसे ही कर रहा हूँ, बट 95% जिसको मार्क्स आते हैं, तो मैं क्या कहता हूँ कि उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में इस बच्चे का इनबॉर्न टैलेंट भी है और एक्वायर्ड स्किल भी है, ठीक है? एंड गाइस द लास्ट वन, आप समझ ही जाइए, एक बच्चा है जिसको 35% आ रहे हैं, 40% आ रहे हैं, ना वो बैठता है पढ़ने के लिए, ना तो एक्वायर करता है, ना ही उसको टैलेंट उसमें दिखाई दे रहा है, और फाइनली हम ये समझ जाते हैं उसका इंटरेस्ट भी नहीं है, ठीक है? तो गाइस, कभी कभी हमने देखा है कि एक इंसान है जिसको गिटार बजाना है, मेरे पॉइंट को समझिएगा, ही इज वेरी इंटरेस्टेड टू प्ले गिटार, नाइदर ही हैज इनबॉर्न टैलेंट नॉर ही हैज एक्वायर्ड। गाइस, कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपके पास सिर्फ इंटरेस्ट है। गाइस, इंटरेस्ट प्लेज अ वेरी बिग रोल। व्हाट वी डू इज इन सिलेक्शन ऑफ करियर पाथ, इन सिलेक्शन ऑफ अ करियर पाथ, फ्रॉम 100% 30% रोल इज प्लेड बाय इनबॉर्न टैलेंट, 30% रोल इज प्लेड बाय एक्वायर्ड स्किल, एंड द रिमेनिंग 40% बाय इंटरेस्ट। यस, इफ यू हैव इंटरेस्ट, अगर आपकी चाहत है, आप कुछ करना चाहते हो, तो आप कर जाते हो, भले ही उसमें समय लगे, भले ही आप में उतना टैलेंट ना हो, भले ही आप में उतनी चीजें, उतने रिसोर्सेज आपके पास ना हो, लेकिन आपको अगर कोई चीज करनी है तो आप कर सकते हो। यस, सो इंटरेस्ट ऑलवेज प्लेज अ रोल ऑफ 40% इन करियर सिलेक्शन, इन करियर पाथ। सो गाइज, दिस वॉज आर फॉर्मूला विच वी हैव रिप्रेजेंटेड, एंड this is something which is innovative career guidance, which comes in the category of innovative career guidance. Now guys, what is the authenticity of this inborn talent being captured by dermatoglyphics? yehi ek main question sabke dimag mein rehta hai. so guys, mujhe log poochte hain ki sir kitna percent authentic hai, 95% hai, 90% hai. main hamesha ek hi cheez bolta hu ki 2 + 2, 2 + 2 kitne hote hain, 4. if it is 3.9 then usme error hai. वो एरर तो गाइस पहले भी था ना। अगर हम आपके ही फिंगरप्रिंट से आप ही की रिपोर्ट बनाते हैं और आप ही की काउंसलिंग करते हैं, तो गाइस अगर एरर है तो एरर काउंसलर में है, रिपोर्ट में नहीं है। वी कैन नॉट चैलेंज द फिंगरप्रिंट ऑफ दैट पर्सन इटसेल्फ। आप समझ रहे हो इस पॉइंट को? और गाइस एक बात आती है कि सर हम ये कैसे मान लें कि फिंगरप्रिंट रिलेट करता है उसको।
तो गाइज मैं आपको एक प्रमाण देना चाहूंगा, आपको एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा कि आप समझिए, जब एक बच्चा, एक जब फीटस अपने मदर के बूम में हिस्टेरिया में जब वो बड़ा होता है, तो 13वें वीक पे, 13th वीक से उस बच्चे के अगर हम बात करते हैं, देखिए जब कभी बच्चा बनता है तब वो जो हमारी नाभि होती है नेवल से बनना स्टार्ट होता है, प्लासेंटा से अम्बिलिकल कॉर्ड कनेक्टेड होती है, अगर आप इस पॉइंट को समझिए। सो पहले जो है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, स्पाइनल कॉर्ड वाला जो पार्ट है वो बनता है, और धीरे धीरे जो बॉडी है पैरों की तरफ भी बढ़ती है, और जो बॉडी है वो स्कैल्प की तरफ, सर की तरफ भी बढ़ती है। तो गाइज एक ऐसा समय आता है 13वें वीक पे जहाँ पे हम ये देखते हैं कि उस इंसान की फिंगर्स बन चुकी होती है, उस बच्चे की फिंगर्स बन चुकी होती है, आप इस पॉइंट को समझ रहे हो, उसकी फिंगर्स बन चुकी होती है। बट जिस समय उसका ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम बनना स्टार्ट होता है, और जैसे जैसे इसके लोब्स बनते हैं वैसे वैसे हम ये देखते हैं कि हमारे फिंगर्स पे फिंगरप्रिंट्स आती हैं। आप मेरे पॉइंट को समझिएगा, ये साथ में होता है, यानी कि आवर ब्रेन इज कनेक्टेड विद, नॉट विद द फिंगर्स, दे आर कनेक्ट, इट इज कनेक्टेड विद द फिंगरप्रिंट। और ये गाइस दिस इज समथिंग विच इज अ फैक्ट, यही एक फैक्ट है। लाखों बच्चों में एक बच्चा ऐसा पैदा होता है, बहुत ही छोटा रेशियो है, जो बच्चा सिर्फ चंद सेकेंड्स के लिए जिंदा रहता है, ठीक है। उस बच्चे में एक प्रॉब्लम हो जाती है जहां पे उसके पास ये स्कैल्प नहीं होता, ये हेड ही नहीं होता, यानी कि आप ये बोल सकते हैं खाली आईज तक उस बच्चे का चेहरा होता है, जहां पे उसके पास ब्रेन या सेंट्रल नर्वस सिस्टम नहीं होता। हमने ये पाया है उस बच्चे के हाथ में फिंगर्स तो होती हैं बट फिंगर प्रिंट्स नहीं होती, ये सबसे बड़ा प्रमाण है। गाइज यू कैन सर्च दिस ऑन गूगल, आपको मिल जाएगा। इवन आई विल बी सेंडिंग यू एन ई बुक जिसमें आप इस चीज को देख सकते हैं। आप मेरे पॉइंट को समझ रहे हैं? सो गाइस दिस इज व्हिच इज व्हिच गिव्स यू द ऑथेंटिसिटी अबाउट डीएमआईटी, अबाउट डर्मेटोलॉजिकल स्टडी। इफ डीएमआईटी इज ऑथेंटिक, देन द कॉन्सेप्ट ऑफ इनबॉर्न टैलेंट जो हमने बनाया, दैट इज परफेक्ट। सो गाइस इनबॉर्न टैलेंट प्लस एक्वायर्ड स्किल प्लस इंटरेस्ट गिव्स अस द परफेक्ट करियर पाथ फॉर अ पर्सन। नाउ गाइस जो हमारा इनबॉर्न टैलेंट है, इसे भी कैप्चर करने के तरीके डीएमआईटी के अंदर 9 प्रकार से होता है, 9 तरीके से हम एनालिसिस करते हैं, जिसके अंदर पहला होता है ब्रेन मैपिंग, योर ब्रेन इज मैप्ड। द सेकंड थिंग इज द डोमिनेंसी लेवल ऑफ योर ब्रेन, आइदर यू आर लेफ्ट ब्रेन डोमिनेंट और योर राइट ब्रेन डोमिनेंट, ये दोनों चीजें होती है। तो हम ये देखते हैं कि बच्चा क्रिएटिव है या प्रैक्टिकल है, कौन सा ब्रेन ऐसा है जो ज्यादा काम कर रहा है, जो कम काम कर रहा है। जब बच्चा पैदा हुआ, हो सकता है कि एक्वायर करने के बाद उसके जो हमें जो हालचाल दिखते, जो बिहेवियर है, वो फर्क आ जाए, बट रिपोर्ट हमेशा वही दिखाई थी जो आप लेके आए थे, ठीक है। तो गाइस इसके अलावा लर्निंग सेंसिटिविटी कैसे है बच्चे की, ग्रास्पिंग पावर फ्रॉम बर्थ। गाइस द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज लर्निंग स्टाइल, वेदर अ चाइल्ड इज विजुअल, ऑडिटरी और काइनेस्थेटिक। ये बच्चा बचपन से पैदा होने के बाद ये देख के याद करता है, सुन के याद करता है, या फील करके याद करता है, ये कैसे कर सकता है। गाइस मेरे पास एक स्टूडेंट था हु वाज बेसिकली डिस्लेक्सिया, हु वाज हैविंग डिस्लेक्सिया, डिसकैल्कुलिया, डिसग्राफिया, हु वाज लर्निंग डिसेबल्ड। जिस बच्चे को मैंने कॉमर्स कराने के बाद, जिस बच्चे ने कॉमर्स कर चुका था, उस बच्चे को मैंने साइंस वापस करवाया NIOS बोर्ड से, और उस बच्चे को फिजिक्स मैथ क्लियर करवा के नाउ ही इज डूइंग एविएशन। तो गाइज कुछ चीजें ऐसी होती है, क्योंकि पायलट बनने में आपको काइनेस्थेटिक यूज है, और मैंने इस बात को कैसे पकड़ा, ही यूज टू प्ले ड्रम। आप मेरे पॉइंट को समझ रहे हो? तो फिर हमने उसका डीएमआईटी किया, और इस तरीके से हम उस, देखिए कहीं ना कहीं आपका इंट्यूशन भी काम आता है, और कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी भी काम आती है, दोनों चीजें काम आती है। तो गाइज इसके अलावा, लर्निंग स्टाइल के अलावा, मतलब कहने का मेरा मीनिंग ये है कि जो 9 तरीके से एनालिसिस रिपोर्ट देती है, जो कंक्लूजन देती है इनबॉर्न टैलेंट का, उससे हम बहुत कुछ एक इंसान के बारे में पता लगा सकते हैं, और इसको हम यूज कर सकते हैं किस तरीके से। तो गाइज द फर्स्ट पार्ट इज ऑफ कोर्स इनोवेटिव करियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग। तो गाइज इसके अलावा वी कैन यूज पेरेंटिंग, हम पेरेंटिंग कर सकते हैं, करेक्ट पेरेंटिंग। एक बच्चा जो मान लीजिए 4 साल का है या 5 साल का है, उस बच्चा जब वो अपने माँ बाप के साथ आपके पास आता है, अगर वो बच्चा अपनी उसकी हम रिपोर्ट करते हैं, तो हमें क्या मिलेगा? उस बच्चे ने 4-5 साल की उम्र में कुछ एक्वायर किया ही नहीं है, वो तो बच्चा आया है दुनिया में, आप ये मान के चलिए। सो उसका जो इनबॉर्न टैलेंट आएगा, उस टैलेंट पे हम
उस बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप करेंगे और इसको एक्वायर कराएंगे। तो गाइस होगा क्या, अगर इस तरीके से अगर बच्चा आगे बढ़ जाए, अपनी एजुकेशन कंप्लीट करे, तो आप सोच सकते हैं कि उसका फ्यूचर कितना ब्राइट हो सकता है। तो गाइस ये सारी चीजें हैं जो हमने डेवलप की है, और मेरे ख्याल में आप सबको मेरा पॉइंट बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। थैंक यू सर फॉर दिस वंडरफुल एंड इंटरेक्टिव एंड इंफॉर्मेटिव सेशन। I thank all the part. Yeah. Also, I thank all the participants who have come here to attend this lecture. I hope all of you have gained new wisdom.